नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास आई है मारुति की स्विफ्ट डिज़ायर टाइप 1। कस्टमर की कंप्लेन थी कि इसमें के चलने में आवाज़ आ रही थी और नॉर्मल से बहुत अलग आवाज़ थी। हमने इंस्पेक्शन करा, इंस्पेक्शन करने में हमें पता चला है गियर बॉक्स के अंदर की आवाज़ है। इसलिए हमने इसका गियर बॉक्स डिसअसेंबल करा। डिसअसेंबल करने के बाद हमें पता चला इसका जो एक पार्ट है वो टूटा हुआ है, जिस कारण इसमें आवाज़ आ रही थी और बहुत ज़्यादा आवाज़ थी। आप देख सकते हैं इस कारण आवाज़ आ रही थी। हमने इसका ऑर्डर शोरूम पे दे रखा है। जैसे ही आता है आपको नेक्स्ट पार्ट में पता चल जाएगा। धन्यवाद।